बारिश के मौसम में जहाँ एक तरफ पौधे हो जाते हैं हरे भरे, वहीं पे दूसरी ओर आती है कुछ समस्या जो कि मेनली आती है ओवर वाटरिंग के कारण। जैसे कि मिट्टी का बहुत समय तक गीला रहना फंगस को निमंत्रण देता है, आइए और पौधे में लग जाइए। और ऐसा नहीं चाहिए तो पौधे के पत्ते पे फंगीसाइड का स्प्रे कीजिए 15 दिनों में एक बार। उसके बाद इंसेक्ट्स का प्रॉब्लम आता है, पौधे के पत्ते में छेद हो जाना, पौधे के पत्ते के पीछे कीड़े का लग जाना। इसके लिए नीम ऑयल या फिर नीम बेस्ड पेस्टिसाइड्स का हम स्प्रे कर सकते हैं 7 से 10 दिन में एक बार। इसके बाद अगर आप गमले के नीचे ट्रे रखते हैं तो उसको हटा दीजिए, क्योंकि ऊपर से पानी नीचे से पानी, पौधा बोलेगा कहाँ जाए मेरी रानी। और हो सके तो गमले को थोड़े हाइट वाली जगह पे रखिए, जैसे कि प्लांट स्टैंड्स पे रख सकते हैं या फिर ब्रिक्स जो होता है उस पे रख सकते हैं।